सर ये बैग का फ्रंट वाला साइड है। इसमें 1 2 3 4 पॉकेट लगा हुआ है। ये बैग का बैक साइड है जिसमें 1 2 और 3 पॉकेट लगा हुआ है। सर ये ऊपर का ये बना हुआ पैडेड बना हुआ है। इसमें डबल हैंडल लगा हुआ है उसको उठाने के लिए, और साथ में ये पैडेड हैंडल है। और इसमें सर उसके बाद ये लगी है सबसे हैवी जिप लगा हुआ है। ये 10 नंबर की 2 जिप लगी हुई हैं, हैवी ड्यूटी मोटी वाली जिप है ये देखिए। इसको खोलने के बाद जब ये खुलता है तब ये क्या होगा, ये पूरा हो जाएगा। इसको बोलते हैं वाइड ओपन माउथ, रेक्टेंगुलर शेप में पूरे का पूरा इसका मुंह खुल जाएगा बैग का। खुलने के बाद इसके अंदर 1 2 3 4 5 6 7 8 पॉकेट लगी हुई हैं, और उसके बीच में बेस में ये लगा हुआ सारा, ये हैवी ड्यूटी फाइबर इसके नीचे लगा हुआ सर, फाइबर लगा हुआ ये देखिए, ताकि इसमें कोई भी टूल डालने से ये बिल्कुल नीचे नहीं गिरेगा। और इसके ये साइड पे लगे हुए हैं ये लोहे के बक्कल लगे हुए हैं सर। ये प्लास्टिक के नहीं है, ये कम से कम 40 से 45 किलो वजन माल उठाते हैं ये वाले बैग। और इसका जो कपड़ा है, कपड़ा इसका लगा हुआ है हैवी ड्यूटी में कपड़ा लगा हुआ है इसको, जो नायलॉन कपड़ा बोलते हैं इसको। ये फटने वाला नहीं है ये सर। इसकी जो चौड़ाई है ये है यहाँ से लेके यहाँ तक, इसकी जो चौड़ाई बैग की है ये है 8 इंची। और उसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरे बैग की लंबाई है 16 इंची। और उसके बाद अगर इसकी हाइट की बात करें, ये नीचे से लेके ये ऊपर तक इसकी लंबाई है 12 इंची। 12 इंची ये नीचे से ऊपर तक है सर। ये इसकी प्रोडक्ट की डायमेंशन है।